हेलो दोस्तों, अगर आप सर्दी खांसी से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो आप मेरे घरेलू उपाय को एक बार ज़रूर इस्तेमाल करके देखिएगा। बहुत जल्दी खांसी जुकाम ठीक से छुटकारा पा जाएंगे। ये देखिए, मैं तुलसी का पत्ता ली हूँ और अदरक ली हूँ, तो इसको कूटूंगी। अभी थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ, लगभग 1 चम्मच। तो इस तरीके से एकदम से बारीक कूटना है। ये चाय छन्नी ली हूँ और नीचे एक छोटा सा चम्मच रखती हूँ। तो इसको छान लेना है। लगभग 1 से 2 चम्मच तक जूस निकल जाना चाहिए। अब इसको गर्म कर लेना है। ये जो जूस निकाली हूँ तुलसी का और अदरक का, इसको गर्म करना है, ठंडा नहीं पिलाना है। सबसे पहले इसे गुनगुना गर्म होने देना है। तो हल्का गुनगुना गर्म कर ली हूँ। अब इसमें थोड़ा सा गुड़ डाल देती हूँ। गुड़ के जगह आप शहद भी यूज कर सकते हैं, लेकिन गुड़ डाल दें ताकि थोड़ा मीठा हो जाए, नहीं तो बच्चे पी नहीं पाएंगे। तो आप इसे 6 महीने के ऊपर के बच्चों को पिला सकते हैं और बहुत ही अच्छा काढ़ा है। इससे खांसी से एकदम से छुटकारा मिल जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।